हेलो गाइस, ये बर्ड्स का दाना बनाया है आज शॉप पर। सारी बर्ड्स का दाना मिलेगा आपको। स्मॉल बर्ड्स का भी है, बिग बर्ड्स का भी है। जैसे कि बजरी हो गई, कोकोटिल, उसका ये वाला दाना है। कंगनी बोलते हैं इसे, स्मॉल कंगनी। और बाकी अपना मकाओ का दाना है। बाकी इधर फिर रैबिट फूड वगैरह है, रैबिट के फिश वगैरह है, फिश का भी दाना है।